everyone, welcome back to my channel. I am Muskan and I hope you all are doing great. So अगर आप मेरी वीडियोस को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो आज का टाइटल देख के आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज का टॉपिक किस चीज़ के रिगार्डिंग है। मोस्टली लोग मुझसे कैबिन क्रू वैकेंसी के बारे में पूछते रहते हैं कि कोई एयरलाइन हायर कर रही है नहीं कर रही है, किस डेट पे हायर कर रही है, कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी कब तक निकलेगी एंड एटसेट्रा। बट डू यू नो कि इस चीज़ के बारे में आप खुद भी पता कर सकते हैं कि कैबिन क्रू जॉब की वैकेंसी कहाँ पर निकल रही है, कौन सी एयरलाइन हायर कर रही है एंड किस डेट पे कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी निकलने वाली है। To know this, please watch the video till end and let's get started. अभी भी ऐसे काफ़ी लोग हैं जिन्हें ये नहीं पता कि वो कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी के बारे में खुद भी पता कर सकते हैं थ्रू ऐप, पेजेस एंड सोशल मीडिया। तो इन चीज़ों के थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब, ग्राउंड स्टाफ, पायलट, इन सभी जॉब वैकेंसीज के बारे में आइडिया ले सकते हैं। The airlines which hire cabin crew in India are AirAsia, Indigo, SpiceJet, Vistara, TrueJet and Air India. तो अगर आप इसमें से किसी भी एयरलाइन की वैकेंसी के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप इनके पेज को इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, बिकॉज कोई भी एयरलाइन अपनी हर वैकेंसी की इंफॉर्मेशन को अपने पेज पर ज़रूर अपडेट करती है विद ऑल द इंफॉर्मेशन विच इंक्लूड टाइम, डेट, वेन्यू, प्लेस एंड एवरीथिंग। तो ये था फर्स्ट वे जिसके थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी के बारे में आइडिया ले सकते हैं। द सेकेंड वे जिसके थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी के बारे में पता कर सकते हैं, आपको google.com पर जाना है और जिस भी एयरलाइन की वैकेंसी के बारे में आप सर्च करना चाहते हैं लाइक एयर एशिया, आपको वहाँ पर टाइप करना है एयर एशिया करियर एंड देन सर्च करने के बाद जो भी वैकेंसीज वहाँ पर होंगी वो आपको शो हो जाएंगी विद टाइम, डेट एंड वेन्यू। इसी वे में आप दूसरी एयरलाइन की वैकेंसीज के बारे में भी सर्च कर सकते हैं लाइक इंडिगो कैरियर, स्पाइसजेट कैरियर, एयर इंडिया कैरियर एंड एटसेट्रा। तो ये था सेकेंड वे जिसके थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब की वैकेंसी के बारे में पता कर सकते हैं। सो द थर्ड वे जिसके थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी के बारे में पता लगा सकते हैं, सो बेसिकली इट्स एन ऐप, मैप एविएशन ऐप। आप में से काफ़ी लोग इस ऐप के बारे में जानते होंगे, काफ़ी लोग नहीं भी जानते होंगे। सो इस ऐप के थ्रू आप कैबिन क्रू जॉब वैकेंसी और अदर जॉब वैकेंसी के बारे में भी पता लगा सकते हैं। इस पर हर जॉब की वैकेंसी आपको मिलती रहेगी, हर जॉब की वैकेंसी की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी। सो मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, जिसके थ्रू आप डायरेक्टली इसको डाउनलोड कर सकते हैं एंड इट इज़ ईजी फॉर यू एज वेल। इस ऐप में हर जॉब का अलग सेक्शन है, लाइक ग्राउंड स्टाफ, कैबिन क्रू, इंटरनेशनल एयरलाइन, इन सब का अपना अलग अलग सेक्शन है जिसके थ्रू आप डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इस ऐप में आपको इंटरव्यू और एविएशन के रिगार्डिंग भी काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल जाएंगी। Guys, these are some ways through which you can search for cabin crew job. And guys, one more thing, please be aware of fraud calls because there are still some fraud companies जो आपको किसी भी तरह से contact कर सकती हैं and they be like कि आप हमें इतना amount दो and we'll give you the job. So guys, कोई भी airline इंटरव्यू से पहले कोई भी अमाउंट चार्ज नहीं करती है जब तक आपका सिलेक्शन ना हो। कुछ एयरलाइंस हैं जो आपके सिलेक्शन के बाद ट्रेनिंग फीस लेती हैं, बट इंटरव्यू के लिए कोई भी अमाउंट नहीं होता है। This is all for today and in future if कोई भी airline vacancies निकलती हैं so I'll make the video on that for sure, but for that please subscribe my channel and stay tuned. And if you like today's video, please give a thumbs up and also share this video with your friends. And if you want to ask something, you can comment down in the comment section or you can message me on Instagram and Facebook. I will see you guys in the next video. Till then, bye and take care.